नमस्कार दोस्तों, सेल्फ हेल्प चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक नए पौधे के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे जिसकी तासीर गर्म होती है, लेकिन हम उसको पानी में भिगोकर उस पानी को सुबह शाम पीते हैं तो उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। ये पौधे के पत्ते छोटे छोटे होते हैं। सरसों का पौधा और ये राई का पौधा दोनों एक जैसे दिखते हैं, लेकिन राई के पौधे के पत्ते जो होते हैं वो छोटे होते हैं और इसकी फलियां छोटी होती है। इसके फूल सरसों के फूल से थोड़े छोटे होते हैं और यह फलियां आप देख पा रहे हैं। इसको आप अच्छी तरह से पहचान लीजिए, क्योंकि यह बहुत ही गुणकारी पौधा है, हमारी ज़िंदगी में बहुत ही काम आता है। ये औषधि के रूप में और मसाले के रूप में हम इसे बहुत ही काम में लेते हैं। अब हम इसकी बात करते हैं कि इसको हम कब लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए और कितना लेना चाहिए। ठीक है ना दोस्तों। अब जैसे किसी के शरीर पर गांठ हो जाती है, जिससे वो परेशान रहता है, उसको इसका 1 चम्मच राई का पाउडर लेना है और आधे का आधा सुबह और शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद गुनगुने के पानी के साथ लेना है। और दूसरा बचा हुआ भाग जो है उसको थोड़ा सरसों का तेल मिला लेना है और जहाँ पर गांठ है वहाँ पर अगर हम लगा देते हैं इस राई के पाउडर को, तो ये अपनी जो गांठ है जल्दी ठीक हो जाती है, जल्दी बैठ जाती है या पक कर फूट कर एकदम से ठीक हो जाती है। जिन लोगों को कब्ज़ की शिकायत रहती है वो लोग शाम को 1 चम्मच का चौथाई भाग सोते समय 1 गिलास गुनगुने पानी के साथ लेने से दूसरे दिन सुबह पेट खुलकर साफ होता है और कब्ज़ ठीक हो जाता है। अगर आपका कब्ज़ ठीक हो गया तो इसका मतलब समझिए आपकी गैस की समस्या बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि कब्ज़ होता है उसी से गैस बनती है और उसी से गैस बनती है तो आपके अटैक आने की संभावनाएं ज़्यादा हो जाती है। जो लोग त्वचा की बीमारी से परेशान हैं, जैसे दाद खाज खुजली से परेशान हैं, वो लोग राई के पाउडर में नारियल का तेल मिलाकर उस जगह पर लेप करना है जहाँ दाद खुजली है और 1 से 2 घंटे के बाद गुनगुने पानी से इसको धो देना है। जिन महिलाओं को माहवारी के समय पेट में बहुत दर्द होता है, महामारी लंबे समय तक चलती है, वो राई का पाउडर 1 चम्मच का चौथाई भाग सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी में ले तो उसको इस समस्या में आराम मिलता है। महामारी भी 3 से 4 दिन तक ही आती है और इसमें महामारी कंट्रोल हो जाती है। जिस किसी के को सिर में दर्द रहता है वह राई का पाउडर व पानी का पेस्ट बनाकर ललाट पर लगा ले, फिर 1 घंटे बाद उसको गुनगुने पानी से धोते हैं तो इससे सर दर्द में आराम मिलता है। जिस किसी को जोड़ों में दर्द है, जोड़ों के दर्द से परेशान है, घुटने में दर्द है या घुटनों में सूजन है, उनको राई को खल में कूट कर पाउडर बना ले और आधा चम्मच सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ ले और कुछ पाउडर को पानी के साथ पेस्ट बनाकर सूजन या घुटने पर लेप करने से घुटने का दर्द या गठिया रोग में बहुत ही आराम मिलता है। किसी के शरीर में बार बार सूजन से परेशान रहता है, सूजन चाहे अंदरूनी हो या बाहरी, वो लोग राई का 1/4 चम्मच लगभग 3 ग्राम 3 से 4 ग्राम आपको लेना है और उसमें खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से लेने से आपकी सूजन और ये जो आपका जो है मल मूत्र मार्ग या मूत्र मार्ग के द्वारा बाहर निकल जाती है और आपको बहुत ही आराम मिलता है। जो लोग बार बार सर्दी खांसी जुकाम से परेशान रहते हैं, मौसम बदलते ही समस्या हो जाती है और हल्की सी तो आंधी तूफान आने पर समस्या हो जाती है, धूल उड़ने से समस्या हो जाती है, वो लोग सुबह सुबह 1/4 चम्मच राई के पाउडर को शहद के साथ लेते हैं, ये समस्या जल्दी ही ठीक हो जाती है और व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाता है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।